नमस्कार दोस्तों, हम कंसील्ड स्पेंडल कैसे बदल सकते हैं हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। और पूरी वीडियो आप हमारी यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हो। तो देख रहे हो, ये ऐसे कंसील लगा हुआ होता है हमारे बाथरूम में। जो मिक्सचर होता है उसमें भी कंसील लगते हैं और सीट के पास में भी ये कंसील लगा होता है। तो इसके अंदर ये होता है पेंच होता है, जो इसको हम एल की से खोल सकते हैं। जो एल की हमको मिल जाती है बाहर की तरफ, ये खुल जाएगा और ऐसे हम इसको खोल के बाहर निकाल सकते हैं। और इस पे जो यहाँ पे चाबी लगती है, इसको हम लेफ़्ट साइड में खोल सकते हैं और राइट में इसको हम चेंज कर सकते हैं।